हेलो दोस्तों, वेलकम टू मीट्स ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट। दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा साउंड टेस्टिंग। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाई थी इसकी साउंड टेस्ट, जो कि देख सकते हैं छोटे ट्रांजिस्टर इसकी जो छोटे मतलब 50 वाट की आउटपुट है। दोस्तों, इसकी कुछ ज़्यादा हैवी नहीं है और 70 वाट तक की इसकी आउटपुट हो सकती है। दोस्तों इसमें जो ट्रांजिस्टर है वो है 5401 और इसमें लगा हुआ है 5551। ठीक है दोस्तों, और इसमें कुछ एक्स्ट्रा ट्रांजिस्टर बड़ा वाला नहीं है। तो 5401 और 5551 ट्रांजिस्टर है इसमें। तो दोस्तों, ये जो सर्किट है इसमें देख सकते हैं, इसमें ट्रांजिस्टर आपको मिलेगा B649 जो कि PNP है, और एक ट्रांजिस्टर आपको मिलेगा D669 जो कि NPN है। तो दोस्तों, इस सर्किट की साउंड टेस्टिंग करेंगे और इसके साथ मैंने यूज़ किया अभी BT बोर्ड। तो दोस्तों, इसमें थोड़े कंपोनेंट की मैंने मतलब जो कंपोनेंट अवेलेबल नहीं थे उसके बदले में मैंने लगाए हैं, तो थोड़ा सा ओवरलैपिंग होता है। इसकी जो मिड फ्रिक्वेंसी है वो थोड़ा सा ओवरलैपिंग होता है ट्रेवल के साथ। तो एक्यूरेट कंपोनेंट लगाते हैं तो वो प्रॉब्लम जो है नहीं होगा। तो चलिए साउंड टेस्टिंग करते हैं। वीडियो पे बने रहिए और हेडफोन का यूज़ ज़रूर कीजिए दोस्तों, आपको तभी पता चलेगा साउंड इसका कैसा है। तो ये बेस टेबल बोर्ड मैं इसके साथ मैंने यूज़ नहीं किया था। इसके साथ मैंने इसको यूज़ किया था एज ए बूफर ड्राइव करने के लिए, बूफर को चलाने के लिए मैंने इसको लिया था यूज़ में। और जब मैं इसको स्टीरियो बना लूँगा, इसकी जो एक साइड को फिल कर दूँगा यहाँ कंपोनेंट जो भी है। दोस्तों, मेन प्रॉब्लम है कि ये जो ट्रांजिस्टर है लोकली एक ट्रांजिस्टर आपको सही देंगे और एक ट्रांजिस्टर वो डुप्लीकेट देते हैं। तो मुझे इसलिए मैं बचता हूँ लोकल परचेज़ करने से, और इस वजह से थोड़ा सा डिले हो रहा है दोस्तों। इसलिए मैंने एक ही पेयर लिया था और मैं शिफ्ट कर रहा हूँ धीरे धीरे ट्रांजिस्टर पे मैं आ रहा हूँ, और चैनल ग्रो होगा तो मैं ट्रांजिस्टर और भी अच्छे खासे एम्पलीफायर की टेस्टिंग लेके आऊँगा। तो इसको मैं टेस्ट करूँगा BT बोर्ड के साथ जब मैं इसको स्टीरियो बना लूँगा, यानी कि एक साइड ये, एक चैनल ये है, एक चैनल ये, तो दोनों को स्टीरियो मोड पे इस BT बोर्ड या किसी और BT बोर्ड के साथ भी चेक करेंगे। फ़िलहाल अभी हम चेक करने वाले हैं इसकी साउंड टेस्टिंग। देख सकते हैं यहाँ पे बड़े वाले ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जिसके कि नंबर मैंने आपको बताया B649 और D669 है, जो कि दोनों ही PNP और NPN है। और ये तो जानती हैं आप 8280 ये भी PNP और NPN है। तो दोस्तों, पैकेज की मैं बात करूँ तो पैकेज ये जो ट्रांजिस्टर है ये छोटे वाले, इसकी B649 की इसकी पैकेज अगर आप सर्किट डिज़ाइन करते हैं तो इसकी पैकेज जो है TO16126 होगी। तो इसकी पैकेज आप प्रोटस यूज़ करते होंगे तो आपको पता होगा। तो पैकेज में आप या फिर स्प्रिंट किसी भी सॉफ्टवेयर में दोस्तों जो भी हम ट्रांजिस्टर यूज़ करते हैं उसकी पैकेज होती है। तो पैकेज से ये कन्फ्यूजन नहीं होगा दोस्तों कि जैसे आप उस पैकेज को सिलेक्ट करेंगे तो इसकी साइज़ एक्यूरेट हो जाएगी। तो प्रोटस या किसी और सॉफ्टवेयर पे भी आप पैकेज को ही ध्यान में रख के इसको डिज़ाइन करते हैं। और ऑनलाइन सॉफ्टवेयर जैसे कि EasyEDA पे आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती, और किसी और सॉफ्टवेयर में भी पैकेज पे ध्यान देना होता है दोस्तों। तो दोस्तों, मैं सॉन्ग प्ले कर चुका हूँ। यहाँ से मैं आपको दिखाऊंगा वॉल्यूम इंक्रीज करके।
तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे जो इसकी माइक्रो फैराड है कैपेसिटर की वो एक्स्ट्रा यूज़ करते हैं, जैसे 6800 या फिर 10,000 माइक्रो फैराड, तो आपको इसकी जो बेस है वो काफ़ी तगड़ी मिलेगी दोस्तों। अगर आप इसको 25,025 देंगे या फिर 18,018 देंगे 5 एम्पियर, तो काफ़ी अच्छा आउटपुट इसका होगा और इससे आपको 80 वाट के आसपास की आउटपुट कंफर्म मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और एक सॉन्ग प्ले कर देता हूँ मैं आपके लिए। तो हेडफोन ज़रूर यूज़ कीजिए दोस्तों और कमेंट में ज़रूर बताइए कि इसकी साउंड आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत।